अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ये है फॉरएवर का एलो टर्म। जैसा कि आप सभी को पता है फॉरएवर के सारे प्रोडक्ट्स बेस्ट होते हैं, उनमें से एक प्रोडक्ट ये भी है। ये एक लॉजेंज होता है, मतलब लॉजेंजेस की तरह होता है। ये एक टैबलेट जो एलोवेरा एंड टर्मरिक के एक्सट्रैक्ट से बना होता है। आपको तो पता ही है एलोवेरा एंड टर्मरिक कितना बेनिफिशियल होता है हमारी बॉडी के लिए, इम्यूनिटी बूस्टर का काम करता है। तो मैं भी इसको यूज़ कर रही हूँ। अभी मेरा गला भी ख़राब है तो मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ।